तो सभी भाई लोग स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। तो आज हम खेलने वाले हैं फ्री फायर का फिर से एक लोन वुल्फ का मैच। सोया ये आगे वाला मेरे ख्याल तत्वा भाई, मैं भी तत्वा ही हूँ। कौन सा हेलो भाई यार, चिमकांडी लोग क्यों आते हैं ऐसा फ्री फायर में यार? चिमकांडी लोग अब इसको बताऊंगा मैं। भाई कहाँ पे है तू? हेड लगना था उसको, बच गया। हेड लग जाता तो बहुत सही बात थी यार। ज़्यादा कंट्रोल नहीं कर सकता भाई साहब। भाई साहब पीछे से आ रहा है भाई। नूबड़ा बंदा पता था मेरे को। नूबड़ा, अबे नूबड़े सही तो, अबे लग जाना यार। क्या बंदे बड़े नूबड़े रहते हैं यार आजकल यार। सामने जीतना तो बहुत ज़्यादा मतलब हो जाता है सही। ये कौन सी मतलब नूबड़ा है? ऐसी गंद लेगा ये, मेरे को पत्ती सी ऐसी गंद सी गंद लेगा ये नूबड़ा जो है यार। क्या ही करे हम नूबड़ों का। अब आने तो नूबड़ा ही है ना, क्योंकि मेरा रैंक भी गोल्ड से ही है। क्या ही करूँ अब भाई। ले भाई साहब ले ली स्वाद, और एक एचपी थी मेरी बस। भाई साहब क्या बच्चा था यार मैं, क्या बच्चा यार। एक एचपी का शॉट मिल गया भाई साहब मेरे को। बहुत सही था भाई साहब, मेरे को बहुत सही लगा, सच कह रहा हूँ। हेड लगाया बेटे। अब बोल 115 का भाई साहब हेड लगा। अब मेरे ख्याल से ना मैं लूँगा एक ग्रोजा ले लो, एक 187 ले लो, और ये ले लो भाई साहब। ये बहुत सही है, ऐसे हेड ही लगाऊंगा मैं। ये नहीं लगा। अभी हेड लगाने की तैयारियां हैं मेरी। लगातार 4 जीत रहा हूँ। एक काम करूँ, नो इंटरनेट प्रैंक करता हूँ एक बार इससे। एक ना भाई एयर टांग ले भाई साहब। अब मैं ना ऑफलाइन प्रैंक करूँगा। ऑफलाइन प्रैंक में नहीं, एक काम करूँगा कि ना नूबड़ो जैसे नूब नहीं खेलते वैसे खेलूँगा। फिर देखते हैं भाई इसका रिएक्शन क्या होगा जब इसको लास्ट राउंड में हरा दूँगा। भाई कहाँ से मार रहे हैं आप? अभी मैं भी मारूँगा आपको एकदम नूबड़ा बन के। इतना लोला बंदा है भाई, इतना गंदा खेल रहा है, फिर भी ऐसा कर रहा है। ले भाई साहब नूबला, वाह क्या सोच है रे तेरी। मारना पड़ेगा यार भाई। ग्लू बॉल से आ रहा है कुछ भी मतलब ना। ले लगा दिया मैंने। छा डबरा विक्ट्री सीधा करो यार। तो गाइज आज मेरा है कि मैं आज 2 लोन वॉल्फ लगाने का ना दिल कर रहा है मेरा। मतलब 2 अगर लगा लिए तो मैं मतलब बहुत सही। ये मेरा जो फ्रेंड है ना, ये गोल्ड 1 का, ये आ नहीं रहा यार मेरे पास, पता नहीं काय को।
वो क्या है? एक और है मेरे पास, बस हीरोइक का है। बुकिंग सेंड कर देते हैं, क्या ये पता नहीं आई जाए। लॉन वॉल्फ भी खेलने का दिल कर रहा है मेरा ना अब। ले भाई उसको चलिए हाजिक को, इसको भी करो भाई। भाई आ जा यार, अब तो आ जा एक नूर। ओह शिट, मैंने अपने दोस्त का नाम ही ले लिया। छोड़ यार, सोलो राउंड खेलूंगा अभी मैं। फ्री फायर मेरे को लगता है ना कि इस बार जीतूंगा मैं क्यों जीतूंगा भाई? जस्टी गली इसने अगली। भाई ये कौन है? जैसा भी ये हड्डी लगेगा उसको। ले भाई साहब, अब तो पक्का हारा यार ये। मेरे को ना अभी इस पे तरस आ रहा है भाई। भाई साहब ओ लूपड़ा रंग खेलने का दिल कर दिया। भाग भाग भाग, चल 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 भाई साहब। कोई बात नहीं जी, कोई बात नहीं। अबे हीरोइक का बंदा है ओए। जीतना वैसे मैं नहीं है, ट्राई करता हूँ कि अब जीत ही जाऊँ। या भाई साहब, इसको तो बॉडी बॉडी मार के हरा दिया। लेवल वेस्ट, अबे वेस्ट उतार तू, मेरा दिल को तो कर। नहीं मैं नहीं उतारा, मरना नहीं है मैं। ये लेता हूँ एक बार। अब ये ले ली उतर, नहीं ये ले ली थी। अब ये के लिए MP40 से काम चलाओ यार। MP40 से भाई, जब एक बात है CS में, जब मैं ना MP40 लेके खेलता हूँ, हेड हेड धर धर लगते हैं, धर के हेड लगते हैं ना। ले भाई सब, जैसे मेरे को लगा, तब लोग ना रिपोर्ट मार देते हैं। इसलिए मैं ना फर्स्ट राउंड जैसे तैसा करके जीत जाता हूँ, सेकेंड राउंड में UMP, थर्ड राउंड में MP40। नहीं ये बहुत सही काम है ना यार, ये बहुत सही काम है। भाई मेरे को लगता है बंदे ने ना बंदे की किस्मत साथ दे दी है, तो उसको खेल नहीं आ रही, खेल नहीं आ रही इसको अच्छी तरह ना, मतलब अच्छी तरह खेल नहीं हो रही इससे गेम। देखते हैं कौन सी गन लेगा अभी ये। मेरे ख्याल से वुड पैकर। मेरे को पत्ती थी भाई, ऑब्वियसली मेरे को ना पत्ती थी, इसने वुड पीकर लेनी है। स्कोप लगाओ भाई, स्कोप धर। मैं ना अपने दोस्तों से ना एक बार उस टाइम में अपने भाई की आईडी से खेल रहा था। उसका मेरे भाई की आईडी है लाइट हीरोइक है, हीरोइक, और उसमें ना सारी गन की स्किन्स है। ले भाई साहब जीत गया। हाँ हाँ, मैं बात कर रहा था अपने दोस्तों के साथ, और मैं खेल रहा था अपने बाइक के PC पे, और PC पे तो ऑब्वियसली इधर उधर हेड लगते ही हैं। तो मैंने शुरू करी अपनी गेम, और अपने दोस्तों को, मतलब मेरे दोस्तों ने मेरे साथ चीटिंग कर ली कि अपनी तरफ 3 बंदे कर लिए और मेरे को सिंगल कर दिया। पहला बंदा तो ऐसे ही उड़ गया,
फिर मोटिवेट। चलो भाई साहब, अभी मेरे ख्याल से ना हार तो गए। फिर उन्होंने फ्रंट क्वेस्ट भेज भेज के ना मेरी तंग कर दिया था कि भाई मेरे पास आ जा। MB28 ये भी सही है भाई, इसे मारने को ज़्यादा मज़ा आएगा हमको। आज बुया हो गया तो एक और होनर स्कोर देखूंगा, क्योंकि मेरा होनर स्कोर नीचे गिर गया था। मेरी बहन की वजह से मेरा पूरा होनर स्कोर 90 हो गया था, और अब मैं अपना होनर स्कोर बढ़ा रहा हूँ। पर वो बंदा कहाँ है भाई? आजा यार, एक विक्ट्री करवा दें। अबे यार, ये चिमकांडी लोग है ना, कहाँ है यार ये? वाह क्या सीन है। चक हेडशॉट, जीत गए, बुया। अब मेरे को अपना होनर स्कोर देखना है। होनर स्कोर देखना है मेरे को। होनर स्कोर देखूंगा तो सही बात हो जाएगी। अबे तो आजा यार, टीम डज नॉट बुकिंग सेंटेड है। और देखो, अबे मेरा होनर स्कोर कितना है वैसे? अबे होनर स्कोर ज़्यादा ही होगा। तो आज की वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। अगली वीडियो में मिलेंगे, तो बाय गाइस।